अभी आप देख सकते हो ये जो सस्पेंशन है ना, यहाँ पे एक साउंड आ रहा था, अपना घुंघरू बजते हैं ना वैसे टाइप में। अब मैं आपको कैसे एक्सप्लेन करूँ आई डोंट नो, लेकिन यहाँ से जब भी ब्रेक मारो तो स्ट्रेट जब गाड़ी चल रही है, मैं अभी ओला सर्विस सेंटर पे आया हूँ, ये जो यहाँ पे वैन खड़ी होती है इनकी, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो है ना वो घुंघरू जैसा जो साउंड आ रहा है उसका हम ट्रायल ले रहे हैं कि क्या होता है करके एग्जैक्टली। भैया के वो भी पता नहीं है ये, मतलब ये फर्स्ट टाइम उन्होंने भी देखा है ये साउंड किस चीज़ का आ रहा है, तो अभी चेक करते हैं और पता करते हैं। क्योंकि ये जब से सस्पेंशन का इशू आएगा इस, तो मैंने ज़रा सी भी देर नहीं की, जैसे ही मुझे ये साउंड आया ना मैं फटाक से भैया के पास में आ गया कॉल करके, क्योंकि कंप्लेंट डाल के, क्योंकि जब से सस्पेंशन का हुआ है तो बहुत डर लगता है ना इस वजह से। हालांकि अपने इसमें कोई इशू नहीं है, बट जैसे ही ये साउंड आया सामने से फ्रंट व्हील से है, तो भैया ने भी बोला कि गाड़ी लेके आ जाइए करके। ओके, तो अभी अपन देखते हैं कि ये साउंड किस चीज़ का आ रहा है, इनको भी आइडिया नहीं है इसका। तो बहुत ज़्यादा इरिटेटिंग और नॉन स्टॉप आने वाला साउंड था गाइस, ये बहुत ज़्यादा इरिटेट भी कर रहा था और कंटिन्यू आने वाला साउंड था। तो मेरा आपको यही बोलना है कि जब भी ऐसा कुछ आपको साउंड सामने से कुछ भी इशू लगे, फटाक से ओला से कांटेक्ट कीजिए। जैसा अभी भी ये हुआ तो मैंने तुरंत इनको कॉल किया, उन्होंने भी यही बोला गाड़ी फटाक से आप लेके आ जाओ, क्योंकि जब से ऐसा सस्पेंशन का हुआ है तो थोड़ा डर लग जाता है। अब ये थोड़ा पता कर रहे हैं पहले, अभी तो पता नहीं है इसमें क्या है, लेकिन देखते हैं अभी क्या होता है। अभी टेस्टिंग जब ली तो कंटिन्यू आ रहा है, तो ये पैनल सामने का खोल के अभी टेस्ट किया जा रहा है। बाजू में जो ओला खड़ी है उनका भी भैया का बोलना है कि 3000 किलोमीटर चलने के बाद में उनके भी इसमें सेम साउंड आ रहा है। अब ये सस्पेंशन का इशू है या क्या है वो अपन थोड़ा चेक कर लेते हैं। ओके, तो ऐसा होना तो नहीं चाहिए गाइस, क्योंकि ये 3000 हुई है ना, गाड़ी गड्ढे में कूदी है ना कुछ हुआ है, अचानक सडनली कल रात से ये साउंड आ रहा है। अब देखते हैं क्या इशू आता है। आप देख सकते हो यहाँ पे 3 महीने में ये हालत है गाड़ी की। 3 महीने में सिर्फ क्या आवाज़ आ रही है, तो पायल बिछुड़ी की चुनचुनी की साउंड आ रहे हैं। ओके, अभी जो नट खुले हैं ना उसमें थोड़ा ग्रीसिंग कर रहे हैं ये लोग। यार ये ऐसा अच्छा नहीं है गाइस, क्योंकि क्या है ना, अभी देखिए आप, जब से सस्पेंशन का इशू है अब ये पैनल खुल चुका है, अच्छा नहीं लगता है न्यू गाड़ी में जब ऐसी फिटिंग खुल जाए। चलो ठीक है, अब तो कोई इशू नहीं है, गाड़ी है, खुलना तो है ही कभी ना कभी आज ना कल, बट ऐसा 3000 हुई अचानक से कुछ होने के बिना भी ऐसा साउंड वगैरह आ जाए तो अच्छा नहीं लगता है। अब देखते हैं, आप जुड़े रहिए कंटिन्यू। गाइस आप देख सकते हो आफ्टर टोटली हमारा जो वर्क हो चुका है ना, उसके बाद में आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी नहीं था, बस ओवरऑल थोड़ा सा ग्रीसिंग किया है हर नट को। आप देख सकते हो वीडियो में शायद दिख जाए, ये देखो टोटली ये ग्रीस है, आप देख भी सकते हो हाथ पे लगा हुआ है। ओके, तो टोटली बस ग्रीसिंग करने से ये साउंड चला गया है। तो जिन लोगों को भी वो साउंड आ रही है ना, एक पायल और पायल बजने जैसी, जब भी ब्रेक लगाते हो तो वो साउंड चले जाएगी। टोटली आपको सिर्फ ग्रीसिंग करना है। फैंटास्टिकली जॉब डन बाय ओला। आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बुलाया गया है और आधे घंटे में ये टोटली इन्होंने पूरा फाइन करके दिया है मुझे। ओके, तो जिन लोगों को भी वो साउंड आ रहा है, काफ़ी लोगों की कमेंट थी ना, तो आप देख सकते हो कि अभी लिटरली आपके सामने ये सब काम हो चुका है और टोटली ये ओके हो चुका है। ओके।